हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आपका भी ये प्रॉब्लम हो रहा है कि जब आपको कोई भी एप्लीकेशन का आपको मोबाइल में नोटिफिकेशन आ रहा है तो आपका एसएमएस इंटर का काम नहीं कर रहा, आपका एसएमएस इंटर आवाज़ नहीं कर रहा है, और आपको कोई व्हाट्सएप या फेसबुक या इंस्टाग्राम पर आपको कोई मैसेज कर रहा है तो आपको पता नहीं चल रहा है कि कब मैसेज आया कब गया, तो आप बहुत परेशान हो जाते हैं। तो इस परेशानी को मैं आज दूर करने वाला हूँ। सारा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आप लोग को बता दूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर आ जाना है। फिर उसके बाद आपको अपने जो भी एप्लीकेशन का आपका एसएमएस काम नहीं कर रहा, आवाज़ नहीं कर रहा, तो उस एप्लीकेशन का सेटिंग में आपको चले जाना है। एप्लीकेशन का सेटिंग में आपको जाना कैसे होगा, तो मेरे यहाँ से इंस्टाग्राम का एसएमएस आवाज़ नहीं कर रहा है, तो इसको तो आपको थोड़ा देर दबाए रखना है। इसके बाद आपको सामने इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ आपको गोल वाला निशान पर आपको क्लिक कर देना है। इसको कहते हैं ऐप इन्फो। तो मैंने यहाँ से क्लिक कर दिया है। फिर यहाँ से नोटिफिकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो आपको यहाँ से करना कुछ नहीं है, आपको अलाउ प्लेइंग साउंड का वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। इसको करने से आपको जो भी इंस्टाग्राम पर आपको मैसेज करेगा तो आपका एसएमएस रिंगटोन आवाज़ करेगा। तो इसी तरीके से आप कोई एप्लीकेशन का एसएमएस ऑन कर सकते हैं, ऑफ है तो ऑन कर सकते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए। थैंक यू।